नमस्कार, सुप्रभात सभी को। एक नए वीडियो में आप सबका पुनः बहुत-बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। बहुत दिन के बाद मैं एक छोटा-सा वीडियो लेकर के आया हूँ और इस वीडियो में जखोली, रुद्रप्रयाग से रामाश्रम, बजीरा और गुरती तक मैं आपको जगह दिखाऊँगा और इसमें मेरी आवाज़ नहीं होगी, बल्कि जो नेचुरल और वास्तविक आवाज़ें हैं, वही आपको सुनाई देगी।